तो गाइस अभी हम लोग पहुंच चुके हैं रूम और बाहर बहुत बारिश हो रहा है, हम लोग भी भीग गए। तो आपको मैं बारिश दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हो मेरे पीछे कितना बारिश हो रहा है। तो आप लोग देख लो इधर कितना बारिश हो रहा है और मैं अपना रूम के बालकनी पे हुई है। देखो देखो गाइस कितना बहुत तेज बारिश हो रहा है, हम लोग भी भीग गए इसमें, देख सकते हैं।